तो जी हाँ गाइस, क्या होगा जब दुनिया में बहुत से एलियंस यानी कि बहुत से रोबोटों का हमला होगा। जब बहुत से रोबोट इस दुनिया में आएंगे तो वो इस दुनिया की सबसे पहले इस दुनिया को तबाह करने का सोचेंगे। हर एक चीज को अपने अंदर नोच लेंगे, हर एक चीज को खुद रख लेंगे। ये वो एलियंस होंगे, वो रोबोट होंगे जो इस दुनिया में हर एक लोगों से हमला करके की जीत का सबूत देंगे। ये लोग अपने आप को जिताने के लिए सब कुछ ये सब कुछ कर लेंगे अपने लिए। ये इस दुनिया में सब कुछ तबाह कर देंगे, सब कुछ तबाह कर देंगे गाइस। इन पे भरोसा नहीं करने का, ये सब कुछ तबाह कर देंगे। दुनिया में जो कुछ भी हो रहा है वो सब कुछ खत्म होने वाला है, सब खत्म हो जाएगा, सब खत्म हो जाएगा।